The COVID-19 pandemic in India was accompanied by a series of state-mandated lockdowns which severely limited economic activity of informal workers across sectors and trades. One among these informal workers were domestic workers, who were no longer welcome in their place of work and suffered high pay cuts. Domestic workers constitute one of the largest forms of informal work in urban India, alongside construction workers, self-employed workers, informal factory workers, and home-based workers who do not have legal work contracts or claim on employment protection and social protection via their working status. These workers are also often settled migrants in the city, living in rental housing. For several reasons, many of them are without voting rights and welfare entitlement that others from the city and the state may have. A survey of 500 domestic workers in Jaipur, the capital city in the state of Rajasthan in India, revealed that most domestic workers weren't paid their salaries in March 2020, the first month of the nationwide lockdowns in India. By August 2020, 5 months after the initial lockdown, the average monthly earnings of these workers were down from 8,300 rupees to 4,900 rupees, and 25% of respondents were yet to find any work. In this critical moment, the Rajasthan Mahila Kaamgar Union, a membership-based organization of workers with over 30,000 domestic worker members, played a crucial role in mitigating the impact of COVID-19 on the lives, livelihoods, and emotional well-beings of workers and their families. The union had been active for over 13 years, advocating for fair wages, improved working conditions, and a better life for domestic workers in Rajasthan. It is one of the largest mobilizing efforts of its kind, which has carved a sustained political space in Jaipur, Rajasthan, to demand decent work and dignity. Throughout the COVID-19 crisis, the union responded to the needs of their members in many ways, extending state relief measures to domestic workers, generating and aggregating relief from non-state sources, or simply being at the other end of the phone to lend an ear. One of its key roles was to represent domestic workers' interest with the state as well as in non-state networks. We interviewed Ramvati Choudhary, a representative of the union and area coordinator, to understand the relief measures available to domestic workers and the union's effort in making them inclusive and accessible. We focused specifically on financial aid provided through direct bank transfers. This assessment aims to explore the involvement of non-state actors like union in social protection systems. मेरा नाम रमा चौधरी है और मैं 2011 से घरेलू कामगार महिलाओं के साथ काम करती हूँ राजस्थान महिला कामगार यूनियन में और साथ ही जो बस्ती में जो अन्य कामगार महिला हैं उनके साथ भी काम करती हूँ. लॉकडाउन के और 5-7 दिन ही हुए होंगे उसी टाइम फिर सारे संगठनों की मीटिंग हुई उसके बाद सभी संगठनों ने मिलकर तय किया कि कलेक्टर के साथ एक मीटिंग फिक्स करते हैं जिससे कि जो मजदूर हैं उनके लिए कुछ तो हो असंगठित क्षेत्र के मजदूर हैं प्रवासी मजदूर हैं तो उनके लिए तभी ये फिर प्रोसेस चालू हो गया था शुरू में ही हो गया था इसमें कोई हम लोगों ने वक्त नहीं लिया ये जब कैश रिलीफ का हुआ था हम जब कलेक्टर के साथ जब मीटिंग हुई थी तो उस मीटिंग में निकल के आया कि भई ये जो असंगठित क्षेत्र के मजदूर हैं उनको कुछ पैसा ये लोग देंगे गवर्नमेंट से तो फिर हम लोगों ने फिर उसका लिस्ट बनाना शुरू किया कि किसको देंगे तो हम लोगों ने हम जब उस टाइम फील्ड में जा नहीं सकते थे लॉकडाउन था तो हम लोगों ने एक ऑनलाइन मीटिंग करी और मीटिंग करने पर फिर हमको पता चला कि भाई कैसे किस तरह से हम उन महिलाओं को कैश का रिलीफ दिला सकते हैं गवर्नमेंट के साथ जब मीटिंग्स हुई था मीटिंग में एक सबने मिलकर एक फॉर्मेट तय किया भाई नाम होना चाहिए उसका मोबाइल नंबर होना चाहिए उसका पता होना चाहिए अकाउंट नंबर होना चाहिए आईएफएससी कोड होना चाहिए जो क्या क्या चीज़ें उस ट्रांसफ़र करने पर कैश ट्रांसफ़र करने के लिए चाहिए वो चीज़ों के लिए एक फॉर्मेट बनाया था और वो फॉर्मेट सबको व्हाट्सअप किया था और व्हाट्सअप करके सबने अपने अपने क्षेत्र पर निकलवाया था काफ़ी सारी महिलाओं को मैं आंकड़ा बताऊँ तो हम लोगों ने 7,000 के करीब समथिंग मतलब ऐसे लिस्टें बना के दी तो हमारा भी पहला ही काम था ये सब सरकार के साथ में था तो पहला ही काम था कि क्या क्या हमको भी इतनी नॉलेज नहीं थी कि उसमें क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए फिर जब उनका पैसा वापस आने की बात करें किस किस को आया है तो हमने देखा ज़्यादातर उन महिलाओं का पैसा आया था जो जिनका अकाउंट अपडेट था
और इतनी वो नॉलेज भी है उन लोगों को भी नहीं थी और हमको भी नहीं पता कि इसका अपडेट का कोई सिस्टम है. लिस्ट बना बना के महिलाओं ने दे दी, अपना बैंक खाता दे दिया. दूसरा क्या हुआ कि मेरा बैंक खाता दिया और आधार कार्ड मेरा पति का दे दिया, और पति का आधार कार्ड दिया तो बैंक खाता मेरा दे दिया या बच्चे का दे दिया. इस तरह की कुछ दिक्कतें थी. तो अब हमारे पास चेक करने का भी सिस्टम नहीं, कैसे चेक करेंगे पता ही नहीं है ना किसी, अभी कहाँ चेक करें. वो तो जब पैसा डाल ट्रांसफर तभी बताया था. तो ये हमने बाद में ट्राई किया कि ज़्यादातर का क्यों नहीं आया पैसा. तो हमारे पैसा आया था, मतलब मुझे कन्फर्म याद नहीं है, लेकिन मतलब हमारा 2500-3000 महिलाओं के करीब ही पैसा आया था खातों में, अकाउंट्स में आया नहीं ज़्यादा लोगों का पैसा. तो फिर हमने देखा कि उसमें कुछ क्या क्या मिस्टेक हैं, तो ये सब चीज़ें निकल के आई उससे. उस टाइम उनको नहीं पता था कि भाई ऐसे मतलब आधार कार्ड अलग, मतलब उसी का आधार कार्ड होने चाहिए जिसका अकाउंट नंबर दे रहे हैं. बहुत सी महिलाओं के अकाउंट नंबर नहीं थे, तो उन्होंने पतियों का दिया, खुद का नहीं तो बेटे का दिया. इस तरह से ये चीज़ें निकले. लेकिन उस टाइम वो जब भरा था ना फॉर्म, तब होड़ थी. पैसा आया था, मतलब मुझे कन्फर्म याद नहीं है, लेकिन मतलब हमारा 2500-3000 महिलाओं के करीब ही पैसा आया था खातों में, अकाउंट्स में आया नहीं ज़्यादा लोगों का पैसा. उस टाइम क्या था, जब ये लॉकडाउन था तो लोगों को भी लग रहा था कि कुछ ना कुछ कहीं से कहीं ना मदद मिले. ये था एक मदद मिले. अब यूनियन की तरफ से अगर मदद मिल रही, तो हम लोगों ने जब ट्रेनिंग की थी, जब मीटिंग्स वगैरह हुई, तो उसमें कहा कि भाई सपोर्ट करने के लिए तो अपने जो घर में बेटा है बेटी है जो पढ़ा लिखा है जो ये काम कर सकता है, और हम लोग वहाँ जा नहीं सकते क्योंकि ये गवर्नमेंट का साफ सुथरा था कि नहीं जा सकते थे, तो ये क्या करेंगे, तो आप अपने बच्चों को मोटिवेट करो. तो हम लोगों ने बच्चों को भी मोटिवेट किया, उनकी ट्रेनिंग की, मतलब वीडियो कॉल कर करके, या फिर उसने एक फॉर्मेट भरा व्हाट्सएप पे भेजा, फिर हमने दोबारा उसको ठीक किया कि ठीक है ये सब चीज़ें इसमें कमी है, ये इस तरह से बात की थी. लेकिन उनमें एक ये था कि नहीं हमें कुछ करना चाहिए. पूरे परिवार ने इसमें मदद की, और आस पड़ोस में जो लोग थे उन्होंने भी मदद करी, और जो पढ़ी लिखी नहीं थी लेकिन होड़, जैसे मैं यहाँ रह रही हूँ और मेरा पड़ोसी वहाँ का, तो एक दूसरे से कनेक्ट था कि हमारे यहाँ तो ये फॉर्म भरे आ रहे, तो बोले तुम भी भरो, तो कि तुम तो मीटिंग में आती नहीं हो और तुम कभी बात नहीं करती, कि नहीं अब हम आएंगे. तो अभी हिंसा इस तरह से महिलाओं ने आगे से पहल करी, और नई महिला युवा जो कभी मीटिंग में जुड़ी, ऐसी महिलाएँ भी जुड़ी और जो इसके उन्होंने लिस्टें बना के दी. मतलब कंप्यूटर पे तो बहुत ही कम किसी ने नहीं भेजा, कोई एक दो की बात नहीं कर सकते. बाकी वो अपनी डायरी ऐसे डायरी बनाते, कॉपी खरीदी कुछ लोगों ने, कुछ बच्चों के स्कूल जा रहे थे उनकी वो कॉपियाँ थी, उन कॉपियों में वो लिस्टें बनाते, और जो स्केल होता है स्केल से फॉर्मेट पूरा बोल खींच के लाइन वाइन खींच के फिर वो मुझे हमें व्हाट्सएप करते थे. तो इसमें दिक्कतें भी आई थी कि जो हम लोगों ने ये फॉर्मेट भेजा था ना, तो इसको निकालने का जो था, जैसे फॉर्मेट निकाल रहे हैं, तो जो ई मित्र वाले थे उन्होंने बहुत पैसा लूटा. तो कुछ महिलाओं ने क्या किया कि 10-10 रुपया एक एक जने से लेना भी शुरू किया, क्योंकि 10-10 रुपये सब इकट्ठा कर लो और इतने पेज निकलेंगे तो अपन क्या करेंगे. इस तरह की देखिए, इसके पास व्हाट्सएप वाला नंबर फ़ोन नहीं था. कुछ लोगों ने ये था कि पता नहीं क्यों लिख के ले जा रहे हैं, हम क्यों दे बैंक खाता, क्या करोगे हमारे बैंक खाते का, हमारे कुछ पैसे होंगे वो भी निकल जाएंगे, हम सरकार हमारे पैसे निकाल देगी, ज़्यादा देखेंगे तो ले लेगी, वह हमको डालेगी नहीं. इस तरह की भी दिक्कतें आई थी. जो पढ़ी लिखी नहीं थी उन्होंने अपने बच्चों से पड़ोसियों से उन्होंने जिम्मेदारी ली. जब लॉकडाउन था उनका घर ही हमारा ऑफिस हो गया था, वो नज़दीक था सबके, सेंटर में था, और उनके पास लैपटॉप वगैरह सब सुविधा उनके पास थी, हमने प्रिंटर वगैरह ऑफिस से सब उनको पहुंचा दिया था. तो एक सब इसको करते तो होता नहीं, तो एक जिम्मेदार व्यक्ति चाहिए, और उनकी टाइपिंग अच्छी थी, इंग्लिश में फटाफट टाइप कर लेते थे, तो इसलिए वो सब हम तो सब तो फील्डों में, अब हम एक साथ नहीं कर सकते थे ना, फील्ड में से लिस्टें भी मंगाना करना भेजना फिर फॉलोअप करना फिर वो टाइप करना वो संभव नहीं था, सबका अलग, फिर सबका अलग अलग करते, फिर एक कोऑर्डिनेट तो चाहिए करने वाला. इंडिविजुअली हम लोग कर ही रहे थे, लेकिन अगर सरकार में जब वो भेज रही उसमें कोई दिक्कत आ रही तो हर केस भी उसमें मदद कर रहे थे. जो सरकार में कितने लोगों को देना क्या है, सरकार क्या बदलाव कर रही है अब क्या है, वो मीटिंग्स वगैरह में हर केस जा रहे थे, और हर केस ने ही फिर इसके लिस्टों का पूरा देखा था.
ये जब लिस्टें जब सरकार मांग रही थी ना तो सरकार ने सिर्फ ये कहा था कि जो असंगठित क्षेत्र का मजदूर है प्रवासी मजदूर है किसका होगा तो हमने कहा प्रायोरिटी हम घरेलू कामगारों को देंगे ये हमारा स्पष्ट था कि हमारी प्रायोरिटी में घरेलू कामगार महिला होंगी और ज़्यादातर हमारी यूनियन में प्रवासी महिलाएँ ज़्यादा हैं यही बात हम लोगों ने उन लीडर्स के साथ करी मीटिंग में कि हमारी प्रायोरिटी ये होगी पहले इनको और उसके बाद कोई बसता है तो बिल्कुल फिर हमने उन लीडर्स पे विश्वास किया इतनी सारी लिस्टों में आप वेरीफाई एक एक का फ़ोन करके चेक नहीं कर सकते नहीं अगर हम बात करते हैं तो ये बहुत ही कम था अगर हम उस टाइम की बात करें कि 2000 रुपये में आप क्या करोगे ना तो आप मकान किराया दे सकते हो और दूध वगैरह दूध जिनके छोटे बच्चे थे वो दूध का भी नहीं सब्जी का भी नहीं और उस टाइम के ये चीज़ें सब्जी और ये महंगी भी हो गई थी हाँ ये हो सकता था कि आप वो हर महीना देते हर महीना अगर 2000 रुपये 3 महीने करके अगर वो देते तो भी हम कुछ लगता कि नहीं हाँ कुछ तो मतलब हो रहा है अगर एक बार में देते तो कम से कम 6000 रुपया 5000 रुपया तो कम 6000 देते तो कम से कम ये लगता कि हाँ उसका एक महीने का खर्चा उसमें हो जाता क्योंकि उस टाइम वो देना इसलिए भी ज़रूरी था क्योंकि लोगों को तनख्वाही नहीं मिली थी बहुत दिक्कतें थी लास्ट मंथ था तो तनख्वाह लेके नहीं आए थे और फिर लॉकडाउन होने के बाद कोई मालिक दे नहीं रहा था घर से जा नहीं रहे थे तो उस टाइम राशन की भी हम अगर बात करते हैं तो वो भी घर में ज़्यादातर ख़त्म हो चुका था क्यों सभी जब तनख्वाह आती उसी टाइम ख़रीदते हैं चाहे वो कुछ भी चीज़ हो दाल हो या फिर आटा हो चावल हो इस तरह का जिससे शाम का दूध ही नहीं है एक टाइम का दूध नहीं था 500 रुपये तो एक टाइम दूध तो लेके आएगी 5 दिन तो वो काम में लेगी इसलिए लेकिन अगर हम पूरी टोटलिटी में बात करते हैं ना तो नहीं था क्योंकि बहुत किसी के परिवार में मान लो 3 बच्चे हैं 5 बच्चे हैं तो पर्याप्त नहीं था तो ऐसे ऐसे कुछ कुछ जगह हैं जो मतलब कुछ भी नहीं था और अचानक से वो पैसा आया तो उन्होंने वो सब ने काम में लिया किसी ने बहुत मतलब बच्चे की दवाई भी किसी ने ली उसमें किसी ने दूध लिया किसी ने क्या कहते हैं सब्जी ली मतलब लेकिन काम मतलब सब ने कुछ ना कुछ काम में लिया ऐसा कोई के नहीं रहा कि भाई उसका खाते में ही पड़ा रहा हो मतलब ज़रूरी था और आवश्यक था उनको उस टाइम वो मिला तो एक थोड़ा सा रिलीफ तो मिला उनको ऐसा नहीं है कि हम उसको ये नहीं कह सकते कि भाई कोई मतलब नहीं था 2000 रुपये का या 500 रुपये का ऐसा नहीं था उस टाइम तो वो मतलब था उसका बैंक खाता लिखने में कोई मिस्टेक हो गई इतने एक्सपर्ट नहीं थे पहला ही काम था तो कुछ गलतियां हम लोगों से भी हुई थी इस तरह से गलतियां हैं तो ये हम लोगों ने उनके सामने खुल के रखा ये तो कुछ बहने समझ गई एक दो थी जो उनको पर ऐसा नहीं लगा कि यूनियन का फॉल्ट है उन्होंने कहा कि भाई ये दीदी और ये लोग तो आए नहीं थे हम लोगों ने इनको लिस्टें भेजी और इन्होंने आगे फॉरवर्ड करी जब राशन की बात आई तो इस राशन सबको दिया था ना तो इसलिए उन्होंने कहा कि भाई अगर राशन तो हाथ की बात ही इन्होंने दी अब ये बात सरकार की है अगर पैसा नहीं आया तो उसको राशन मिला इस तरह का वो बैलेंस हुआ था फिर उनकी किसी मान लो पैसा नहीं आया तो लेकिन मान लो नियोक्ता के साथ कोई गड़बड़ हो गई तो उसमें मदद मिली इस तरह से पर एकदम बिल्कुल ख़राब रिश्ते तो सरकार तो कुछ देने के लिए तैयार नहीं थी ये जन संगठनों का वो बात चली और ये हमारे घरेलू कामगारों की तरफ से निर्मल मजदूर हरकेश जी रहे इन्होंने कहा कि भाई ये जो आप असंगठित क्षेत्र की बात कर रहे हो प्रवासी मजदूरों की बात कर रहे हो तो घरेलू कामगार महिलाएं भी असंगठित क्षेत्र के मजदूरों में आती हैं और प्रवासी तो उनके लिए भी तो कुछ होना चाहिए तब जाके सरकार ने और इन सब लोग जन संगठन मिलकर तब जाके ये किया था लॉकडाउन था तो हमारे को किसी को परमिशन नहीं थी तो पहले शुरू में हरकेश जी ने परमिशन ली थी और फिर अब हो सकता है जितने अच्छे तरीके से हरकेश जी उस बात को रख पाते और शायद हम नहीं रख पाते ये भी एक कारण था फिर ये हम लोगों ने जो जनधन खाते खुलवाए थे तो उसमें 500 रुपये भी आए हर महीना करके 3 महीने तक 1500 और 1000 रुपये गवर्नमेंट की तरफ से राजस्थान गवर्नमेंट की तरफ से भी आया जो पहला फेज था उसमें 2000 रुपये करीब आए वो राजस्थान गवर्नमेंट ने दिए श्रम विभाग की तरफ से ही उनको आया था पहली बार
ये और उसी में ही जो 500 रुपये आया था वो मोदी की तरफ से केंद्र सरकार की तरफ से वो आया था कि 500 रुपये देंगे, वो उनकी तरफ से आया था। और जो 2,500 रुपये आया था वो भी राजस्थान गवर्नमेंट की तरफ से आया, वो निर्माण मजदूरों को, जो निर्माण श्रमिक थे उनको आया, जिनमें हमारे डोमेस्टिक वर्कर के बहुत सारों के पति निर्माण श्रमिक थे, उनको वो 2,500 रुपये भी आया। उसके बाद जब दूसरी बार जब कोविड आया, दूसरी बार जब लॉकडाउन लगा, उसको उन्हीं लोगों को फिर 1,000-1,000 रुपये, मार्च में तो हुआ ही था लॉकडाउन, और उसके बाद अप्रैल महीने में हम लोगों ने मीटिंग वगैरह करी थी, और उसके बाद मई जून में लोगों ने, हम लोगों ने ये लिस्टें बना बना के दी थी ऐसे, तो ये जून जुलाई अगस्त तक ये ऐसे चला, फिर उसके बाद उनको पैसा आने लगा। फिर नेक्स्ट ईयर जब 2021 या 2020 के बीच के ही टाइम था, तब दोबारा 1,000-1,000 रुपया सरकार ने दिया था। तो ये उन लोगों को आया जिनका पैसा 2,000-2,000 रुपये करके जो आया था ना, उन्हीं लोगों को ये आया था पैसा। जैसे कोई ऐसी आपदा आती है, कोई ऐसा कोई होता है तो होना चाहिए, और उसमें फिर मेरा ये मानना, उसमें फिर वो अकाउंट्स की भी उनको शर्तें नहीं हो, एक सरकार के पास जैसे मान लो जैसे अभी ई श्रम कार्ड है, ऐसा कुछ एक श्रमिकों के लिए कुछ एक रजिस्ट्रेशन वगैरह कुछ ऐसा कुछ हो जिससे उनको ट्रांसफर, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो छूट जाते हैं, चाहे हम कितना भी हम लिस्टें बनाएं, बहुत से लोग इसमें छूट जाते हैं, महिलाएं छूट जाती हैं। या फिर इस संगठनों को कुछ देना चाहिए, भाई आपके जो मेंबरशिप है इतनी मेंबरशिप के हिसाब से, सरकार में तो रजिस्टर्ड यूनियन होते हैं और हमारी मेंबरशिप भी है उसके अंदर जाता है, तो उस हिसाब से कहना चाहिए कि ये आपके जो श्रमिक हैं और इतने हैं और उनको इस तरह से इस स्कीम से जोड़ सकते हैं। जब सामाजिक सुरक्षा की हम बात कर रहे हैं, जब बनती है तो फिर उसमें तो वो सारी चीज़ें आती हैं। फिर अगर मान लें प्रेगनेंसी का टाइम है तो वो महिला काम नहीं कर सकती, तो उसको कुछ उस टाइम भी कुछ पैसा मिलना चाहिए, या फिर एक्सीडेंट हुआ है किसी महिला का, उस टाइम वो काम नहीं कर सकती और घरों का काम छूट गया, उसमें भी हो सकता है उसके साथ। दूसरा, जब वो बुढ़ापे में जब 60 साल की 70 साल की 80 साल की होगी तो वो काम नहीं कर सकती है और कोई काम पे रख नहीं रहा है, तो ऐसे टाइम पे भी होना चाहिए। और ऐसे जैसे ये कोरोना महामारी आई, ऐसे कोई महामारी आती है तब भी वो चीज़ें वो होनी चाहिए उनके लिए। जिम्मेदारी तो यूनियन की तो नहीं होनी चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट, जब गवर्नमेंट का प्रोग्राम तो गवर्नमेंट के पास वो आंकड़ा होना चाहिए, वो लोगों का कुछ तो होना चाहिए। जैसे मान लो अगर जयपुर है, जयपुर राज्य सरकार है, जो कलेक्टर है उसके पास अपने जयपुर में कितने श्रमिक काम कर रहे हैं वो उसके पास आंकड़ा होना चाहिए, उनकी कुछ ना कुछ होनी। इसीलिए जो असंगठित क्षेत्र की बिल की जो हम बात कर रहे हैं वो बनना चाहिए उनका, जिससे रजिस्ट्रेशन हो, तो वो जरूरी भी है। अब उस टाइम आप किस किस की, अगर मान लो यूनियन नहीं हो, संगठन नहीं हो, तो क्या सरकार काम नहीं करेगी? तो वो एक सरकार के लिए भी जरूरी है। हम यूनियन का फर्ज बनता है, यूनियन तो दे देगी, वो तो कर सकती है यूनियन, क्योंकि वो तो उसलिए ही काम करती है भाई, वो तो लोगों के लिए हम लोग काम करती है यूनियन तो, लेकिन सरकार की इसमें जिम्मेदारी बनती है।